अभी ये आपका आग लग गया, आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये आग अभी इस दिशा में लग रहा है, हो सकता है कि ये रेगुलेटर लीकेज हो और ये आग सीधी दिशा में लगे। यहाँ पे आपका ऑप्शन है कि आप रेगुलेटर को बंद कर सकते हो, ठीक है। यहाँ आपका ऑप्शन है कि आप रेगुलेटर को बंद कर सकते हो, लेकिन अगर इस पूरे के पूरे रेगुलेटर में रिसाव हो रहा है और आग पूरी सीधी दिशा में जल रही है तो आप इसको बंद नहीं कर पाओगे। उस केस में आपने क्या करना है, आपने सिंपल सा आप अपने घर में जो आपका चादर हो, बेडशीट हो, आपने वो लेना है। उस बेडशीट को आपने जाके पानी में गीला करना है। गीला करने के बाद ये आपका बेडशीट, आपने ध्यान रखना है कि ये जो हाथ है आपका, हाथ बाहर की तरफ नहीं रहे, ये जो हाथ है वो अंदर की तरफ रहे और अंदर की तरफ लेकर के आपने सिंपल सा इसको ये कर देना है। ये आपका आग बुझ गया। अभी आपका आग बुझा है, रेगुलेटर बंद नहीं हुआ है।